तो आखिरकार बहुत समय के बाद हमें पानी देखने को मिला है। हम लोग बहुत प्यासे हैं। हम अपनी प्यास बुझाएंगे इस पानी से। बहुत मुश्किल से आखिर 2 साल की ट्रैक ये ख़त्म हुई है। आज हम 2 साल से ऐसे ही चल रहे हैं। चलते चलते बूढ़े हो चुके हैं, ये मोटा हो चुका है। तो अब हम यहाँ पानी पिएंगे और अपने गले को गीला करेंगे। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। अभी बहुत सारी मुश्किलें पार करके हम लोग नदी किनारे पहुँचे। हम लोग जब चले थे तब इसकी गाड़ी नहीं थी, चलते चलते इसकी गाड़ी हो गई।